अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ द ओपनिंग वीडियो। ठीक है, जो इसमें आप ये देख लें कि पीछे से बिन्निसार से लिखा हुआ है। ठीक है, और आगे से जो है पर्ची जो है वो हो जाएगी। ठीक है, अच्छा ये पर्ची जो है लगी हुई है, तो इसको हम खोल देते हैं। ये सील पैक इस तरह से है कि जब इसको ओपन करते हैं, एक मिनट, अच्छा तो ये सील पैक जो है इस तरह से है कि जब इसको यहाँ से खोलेंगे, ये पकड़ेगा, तो ये जैसे खोल रहे हैं तो ये खुलेगा नहीं, डायरेक्ट फटता है, तो ये फटने का यहाँ से जाएगा। ये इसकी चिपक यहाँ से शायद हट जाए, नहीं तो ये बिल्कुल भी कहीं से इसकी चिपक नहीं हटती जब आप खोलेंगे, तो इसलिए ये सील पैक है। ये समझ लें एक तरह की सील है, हटेगी नहीं। जो अगर कोई डायरेक्ट खोलेगा, इसलिए वो कहते हैं कि किसी ने निकाली होगी तो टेप लगा सकते हैं। ये पहले निकाल लेते हैं। ठीक है, तो वैसे दिख रही है यहाँ से भी कि 3 है। ठीक है, आपको दिख रहा होगा, एक मिनट, तो ये मैंने देख के ही ली थी वैसे कि 3 है, 1 2 3। ठीक है, नहीं भी दिखा तो खैर है। तो इसके ऊपर ट्रैकिंग आईडी लगा हुआ था, जो मैंने ट्रैक कर लिया था लेने से पहले। ये पर्पल थी, ठीक है, 2 और एक ये अच्छा यहाँ बनी हुई है ना, ये इस तरह से क्रीम कलर की, पर्पल कलर की और ये ब्राउन कलर की। ठीक है जी, अब इसको देखेंगे खोल के इंशाल्लाह। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने नीचे अपने कमेंट का इज़हार ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह।